हेलो एवरीवन, वेलकम टू आवर न्यू वीडियो। तो आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि कैसे एडोब इलस्ट्रेटर में हम लोग कस्टम शॉर्ट की सेट कर सकते हैं और इसका यूज केस सिनेरियो क्या है। और लास्टली हम देखेंगे मेरे कुछ फेवरेट कस्टम शॉर्ट की जो आप भी यूज कर सकते हैं। तो मेरा नाम है अमन श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं कैनवस कैफीन। मैं इसी तरह के टॉपिक्स पे वीडियो बनाता रहता हूँ। So subscribe my channel and press the bell icon for the prior notification. तो आइए फिर कस्टम शॉर्ट की सेट करते हैं। उसके लिए एडिट मेन्यू में जाएंगे और ये कीबोर्ड शॉर्टकट्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। आप इसको शॉर्ट की के जरिए यानी कंट्रोल अल्ट शिफ्ट के साथ के प्रेस करके भी एक्सेस कर सकते हैं। अब आपके सामने कीबोर्ड शॉर्टकट का एक मिनी विंडो ओपन हो गया है। अब एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं कि मेरे को अलाइनमेंट के लिए शॉर्ट की सेट करना है। अलाइनमेंट चूंकि एक मेन्यू कमांड है इसलिए हम लोग टूल वाला ऑप्शन चेंज करके मेन्यू कमांड कर देंगे। अब इसमें सर्च करेंगे अलाइन। नाउ अलाइन का सारा ऑप्शन शो होने लगा है। अब मेरे को हॉरिजॉन्टल अलाइन एंड वर्टिकल अलाइन के लिए शॉर्ट की सेट करना है। उसके लिए हॉरिजॉन्टल अलाइन पे क्लिक कीजिए और शॉर्ट की वाले बॉक्स को हाईलाइट कर लीजिए। नाउ प्रेस योर फेवरेट शॉर्ट कीज। यहाँ पर मैंने हॉरिजॉन्टल अलाइन के लिए कंट्रोल के साथ कॉमा रखा है। अब आप अपने मन का कुछ भी रख सकते हैं। नाउ वर्टिकल अलाइन पे क्लिक कीजिए और शॉर्ट की वाले बॉक्स को हाईलाइट कर लीजिए एंड फिर अपने फेवरेट शॉर्ट की को रजिस्टर करवा लीजिए। नाउ क्लिक ओके एंड कंफर्म दिस। नाउ यू आर गुड टू गो। अब इसको वेरीफाई कर लेते हैं कि ये काम कर रहा है कि नहीं। सो लेट्स अलाइन दिस सर्किल विद शॉर्ट कीज। Yes, it is working fine. So let's simplify the process. मैंने सारे प्रोसेस को यहाँ स्क्रीन पे डाल दिया है। आप इसका स्क्रीनशॉट लेके भी रख सकते हैं। अब एक इम्पॉर्टेंट डिस्क्लेमर, अगर कोई भी की कॉम्बिनेशन पहले से रजिस्टर्ड है तो इलस्ट्रेटर आपको एक वार्निंग दे देगा। अब चाहे तो आप इसको ओवरराइड भी कर सकते हैं, नहीं तो कोई दूसरा की कॉम्बिनेशन भी ट्राई कर सकते हैं। इट्स प्योरली डिपेंड अपॉन योर चॉइस। तो आखिरकार कस्टम शॉर्ट की जरूरत क्या है? तो एडोब इलस्ट्रेटर में ऐसे बहुत सारे कमांड हैं जिनका हम लोग फ्रिक्वेंटली यूज करते हैं और वो किसी की पर सेट नहीं है, इसलिए हम लोग कस्टम शॉर्ट की ऑप्शन का इस्तेमाल करते हैं उन पर कोई शॉर्ट की सेट करने के लिए। जैसे मेरे केस सिनेरियो में जो हॉरिजॉन्टल अलाइन और वर्टिकल अलाइन है उस पर कोई डिफॉल्ट की सेट नहीं है, इसलिए मैंने कस्टम शॉर्ट की का इस्तेमाल किया। हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल अलाइन जिसे आपने अभी देखा। सेकंड, सेलेक्ट सेम फिल कलर। इसका यूज मैं कलरफुल आर्टवर्क को फास्ट एडिट करने के लिए करता हूँ। लेयर अरेंजमेंट्स, अब इस कमांड का एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है, सभी इससे बहुत अच्छे से वाकिफ हैं। तो आज के वीडियो में हमने सीखा कि किस तरह से हम एडोब इलस्ट्रेटर में कस्टम शॉर्ट की सेट कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो और इससे कोई नई इन्फॉर्मेशन जानने को मिली हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं इसी तरह के टॉपिक्स पे वीडियो बनाता रहता हूँ। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।